कभी सोचा है ये छोटे रास्ते कहाँ ले जाते हैं? आज मैं आपको अपने फेवरेट फॉरेस्ट स्पॉट पर ले जा रहा हूँ, जहाँ सिर्फ सुकून है। ये देखिए पानी की ये छोटी सी धार कैसे अपना रास्ता खुद बना रही है। नेचर की ये खूबसूरती देखकर दिल को एक असली सुकून मिलता है।